हेलो फ्रेंड्स, यदि आप एक यूट्यूबर हैं और आप भी अपने वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट, तो आपको जाना है अपने गूगल पर। जैसे आप अपने गूगल पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट एक ऐसी वेबसाइट है जिसका यूज़ करके आप अपने वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। ये सभी साउंड इफेक्ट हैं जो वीडियो के अंदर लगा सकते हैं। ये देखिए, टच करके यहाँ से सुन सकते हैं, यहाँ से इस वीडियो को सुन सकते हैं साउंड इफेक्ट को। यहाँ से इसको आगे के राइट करके आपको अपने व्हाट्सएप पर सीधा सेंड कर सकते हैं और यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टाग्राम लगा सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।